ਅਸੀਂ ਬਾਂਟੇ ਹੀ ਖੇਡਦੇ ਨੇ ਬਾਂਟੇ ਵੀ ਖੇਡਦੇ ਨੇ ਬਾਂਟੇ ਖੇਡਦੇ ਨੇ ਪੱਤੇ ਤੇ ਪੱਤਾ ਬੜਾ ਸੱਟਦੇ ਨੇ ਪੱਤੇ ਹੀ ਸੱਟਦੇ ਨੇ ਬਾਂਟੇ ਬੜੇ ਗੋਲੀ ਪਿਲਾ ਉਲਟ ਫੋਲਟ ਲੂਣਾ ਦੇ ਗੋਲੀ ਪਿਲਾ ਉਲਟ ਫੋਲਟ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹ ਕਲਾਸ ਫੈਲੋ ਜੀ ਜੀ ਕਲਾਸ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਨਾਸਰ ਦਾ ਕਲਾਸ ਫੈਲੋ ਪੱਤੇ ਤੇ ਪੱਤਾ ਸੱਟਦੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਰੇ ਹੁਣ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆਈ ਇਹਨੂੰ ਕਰਾਣੀ ਯਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਜੀ जट दी चढ़ाई पता लगता जट दी चढ़ाई पता लगता जट दी चढ़ाई बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू सुबह बखैर हां गुड मॉर्निंग उच्चा बोल गुड मॉर्निंग कल कित गई पार्क के झूलिया तू उठ खुल ले केड़े झूले ते मजा आया जिथे गए उथे मजा आया जिधर ये स्लाइडिंग कर रही मैं और पुत्री कर रहे हैं जी इंग्लिश नाश्ता ब्रेड खाने की पुत्री जी या कितने ब्रेड खाने जैम ही ब्रेड माशाल्लाह बारिश के बाद जी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा प्यारा मौसम हो गया धूप निकली है जट दी चढ़ाई हाँ जी जट दी चढ़ाई अस्सलाम वालेकुम जी की हाल है जाट साहब जाट किथे अंदर ने नाश्ता कर ले निकल जाट हला शुक्र अल्लाह तो थी सुनो जाप शाप जारी किथे आज कल खा रही है जाप वाले अल्लाह साल कूड़ दिखा रही है आगे गुजरात दी सजे गुजरात दिखा रही है केड़ी जाप किथे कर दे अच्छा अच्छा शैंपू एरियल सर्फ ਕਿਹੜੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਪੋਸਟ ਹੈ ਪੋਸਟ ਜਿਹੜਾ ਏਰੀਆ ਸੇਲ ਮੈਨੇਜਰ ਏਰੀਆ ਸੇਲ ਮੈਨੇਜਰ ਅੱਛਾ ਜੀ ਪੜਾਈ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਤੇ ਹੈ ਨਾ ਯਾਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਫਾਇਦਾ ਵੀ ਜੀ ਜੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ مشورہ ਦੋ ਪੜੋ ਯਾ مشورہ ਦੇ ਆਈ ਤੇ ਤਰੀਮ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰ ਪਾਸਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ੌਰ ਵੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਸ਼ੌਰ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਹੋਰ ਵੀ ਬੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੋਰ ਬੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕੋ ਫਿਊਚਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ ਆਕਸੀਜਨ ਹੈ ਯਾਰ ਜੀ ਜਣੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਚਲੋ ਸਾਡਾ ਤੇ ਵਕਤ ਲੰਘ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੇ ਵਕਤ ਸੀ ਆਪਣੀ ਮਹਿਲ ਜੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ मेरी सुनने गल है अस्सलाम वालेकुम की हाल है सर तुसी गए हो शेर मोहम्मद दो तीन दिन असि उधर गए हां शुक्र किया शेर ला गई ना ਚਵੀਆਂ ਬਣਨੇ ਆ ਨਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਖੈਰ ਸਰ ਠੀਕ ਹੋ ਕਾ ਕੱਲਾ ਦਾ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਉੱਥੇ ਪੇਡਾਂ ਨੂੰ ਚੁੰਮਣਗੇ ਇਹ ਪੇਡਾਂ ਇੱਥੇ ਲੈ ਆਓ ਲੱਫੀਆਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਵੱਖਰੇ ਨੇ ਪੱਪੀਆਂ ਨੇ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜਨਾਬ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਖੋ ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਬੂਆ ਲੱਥੇ ਆ ਬਾਰੀ ਲੱਤੀ ਸ਼ਵਾਕ ਕਰੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਨੇ ਬਾਰੀ ਨੂੰ ਸਹੀ ਕਰਾਈ ਬਾਰੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਉਹ ਗੁੱਲੀ ਉਖਾ ਲੈਣ ਗਿਆ ਕੱਲ ਜੁੜੇ ਚਾਹੀ ਮਨ ਜੁਮਾਹ ਛੁੱਟੀ ਹੀ ਤੇ ਹੁਣ ਗੁੱਲੀ ਉਕਾ ਲੈ ਆਵਾਂ ਦਾ ਕਾਰੀਗਰ ਵਾਕੀ ਆਇਆ ਉਹ ਦੂਜਾ ਉਹ ਚਾਚਾ ਅਸ਼ਕ ਦਾ ਨਿਕਲਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਮੰਨਦਾ ਇਹ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਜਵਾਬ ਹੈ ਸਾਡੀ ਤਰਫ ਪੱਕਾ ਕਿਉਂ ਆ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਯਾ ਹੁਣ ਬੁਲਾ ਲੈਣੇ ਆ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਉਹ ਗੁੱਲੀ ਉਕਾ ਲੈ ਆਵਾਂ ਲਗਾ ਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿਲਵਾਣ ਲਗਾ ਉਹ ਕਾਂ ਟੁੱਟ ਗਈਆਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਬੂਹਾ ਹੀ ਨਵਾਂ ਲਵਾ ਦਾਂਗਾ ਆ ਉੱਚਾ ਨਾਲ ਕਰਾਂ ਨਾਸਰ ਸਾਹਿਬ ਖਲੋਤੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੇ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਨੇ ਫਰੂਕ ਸਾਹਿਬ ਅਜੇ ਨਾਸਰ ਸਾਹਿਬ ਸੁਣਾਓ ਕੀ ਆ ਕਿਹੜੇ ਮੁਲਕ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਅਮਰੀਕਾ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਹੋ ਤਕਰੀਬਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ 10 10 15 ਸਾਲ ਤੇ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹ ਕਲਾਸ ਫੈਲ ਜੀ ਜੀ ਕਲਾਸ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਨਾਸਰ ਸਾਹਿਬ ਕਲਾਸ ਫੈਲ ਪੱਤੇ ਤੇ ਪੱਤਾ ਸੱਟਦੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਰੇ ਹੁਣ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆਈ ਇਹਨੂੰ ਕਰਾਣੀ ਯਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿਉਂ ਮੀਆਂ ਜੀ ਪੁਰਾਣੇ ਵਕਤ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਯਾਦ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਜਿੱਥੇ ਝੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਗੋਲ ਪੱਥਰ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਬਾਂਟੇ ਹੀ ਖੇਡਦੇ ਸੀ
ਗੋਲੀ ਪਿਲਾ ਉਲਟ ਪੁਲਟ ਆਪਣਾ ਮੁਸਤਫਾ ਹੈ ਨਾ ਪੂਰਾ ਖੜਕਾਰੀ ਆ ਹੁਣ ਉਹ ਰੌਣਕਾਂ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਦਾਰਾ ਵੀ ਗਿਆ ਜਿੱਥੇ ਦਾਰੇ ਛਾਵੇਂ ਪੈਂਦੇ ਹਰ ਸ਼ਾਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਫਕਤ ਨਾਲ ਵੇਖੀ ਆ ਖੋਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਧਿਆਨ ਕਰੀ ਕਿ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਨਾ ਸ਼ਰੀਟ ਮਾਰੀ ਹੋਏ ਚਲੋ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ इस वक्त जी मैं गुलियाने की सार जमीन पर मौजूद हूँ। यहाँ पर मुझे काम था, मैं यहाँ आया हूँ और 4 मार्च की मैंने टिकट निकाल ली है पाकिस्तान बामुकाबला ऑस्ट्रेलिया, पहला टेस्ट और पहला दिन मैंने टिकट निकाल ली है 76 इनक्लोजियर की। तो अगर कोई मेरे साथ जाना चाहता है, मैंने पहले भी आपको कहा है मैं साथ लेके जाऊंगा गाड़ी मेरी, आपने अगर जाना हो तो नीचे कमेंट्स में अपना नंबर छोड़े। रावलपिंडी जाना है पहला टेस्ट मैच देखने। टेस्ट मैच की इसलिए मैंने टिकट निकाली है, एक तो पीएसएल फाइनल की मिली नहीं टिकट और टेस्ट मैच पे इतने ज्यादा तमाशाई नहीं होंगे और आराम से बंदा जो आपके फेवरेट खिलाड़ी होते हैं उनको बंदा देख सकता है, उनका ऑटोग्राफ ले सकता है, तस्वीरें बना सकता है, तो इसलिए और इंजॉय भी बंदा आराम से कर सकता है, बंदे मतलब तमाशाई थोड़े होंगे। तो कोई भी जो जाना चाहे 4 मार्च को, फिर मैंने ये ऑफर नहीं करनी है, नीचे कमेंट्स में अपना नंबर छोड़े या मुझसे राबता कर। ये जी शाह जी क्लॉथ हाउस है, मलका शहर है, गुलियाने से आगे। तो बड़े अच्छे क्वालिटी के कपड़े हैं, यहाँ पर मैं आया हूँ शॉपिंग करने। जो गर्मियों के 2 महीने हैं तो कॉटन के सूट भी होने चाहिए। शाह जी क्लॉथ हाउस, बड़े प्यारे और क्वालिटी के कपड़े हैं इनके पास। अच्छा भाई जी, चेयरमैन लठा भाई गुल अहमद, ये निशानी भाई एक नंबर। अच्छा जी, जिदे तो मोर लगी है, एक नंबर है, ठीक है। चेयरमैन लठा भाई गुल अहमद, चलो जी, ये 4-5 रंग पसंद किए हैं। ये क्या करनी है जी, अरे कपड़े लेना है तूने, तो कपड़े खराब करनी है। आओ जी, क्या हाल है, वे लो थोड़े ना प्यार मोहब्बत की है। ये जी मैंने 7 सूट लिए हैं 14,000 के, ये कलर है माशाल्लाह प्यारे हैं।
यार बाबे मूंगफली से मुलाकात करनी है। रोज मैं इरादा बनाता हूँ कि आज जाऊँगा आज जाऊँगा आज जाऊँगा, लेकिन कोई ना कोई काम पड़ जाता है। लेकिन कल उम्मीद है कि मुझे काम भी है गाड़ी का लाला मुसा में, उसके बाद बाबा मूंगफली से मुलाकात करूँगा। फिर कपड़े सिलाई करवाने के लिए मैंने जाना है जी, देने के लिए सिलाई के लिए जो आज लिए हैं डिंगा, तो कल टूर पे ही हूँ। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि बाबा जी से मुलाकात होगी, जहीर असगर साहब फिर हो गए जी जट की चढ़ाई है, फिर जट की चढ़ाई। उच्चिया इमारतों के सुपने ना देख जदू आंदा ये पचाल है टह जी। यहाँ मैं आपके साथ एक बात शेयर करूंगा, ना मैंने गांव बताना है ना मैंने उसका नाम बताना है, क्यों ये हर बंदे की इज्जत नफ्स का सवाल होता है, लेकिन एक मिसाल दूंगा हकीकत पर मबनी है। एक चाचा जी थे इंतहाई शरीफ पांच टाइम के नमाजी, तो उनका बेटा स्पेन गया, बल्कि तीन बेटे स्पेन गए, तीनों ने वहां पर खूब शराब बेची, शॉर्टकट बात करूंगा, खूब शराब बेच के तो पाकिस्तान में अपनी बहुत अलग किस्म की कोठी बनाई। तो उनके जो वालद साहब हैं वो यही सोच के उनकी डेथ हो गई थी कि मेरे बेटे हराम काम करते हैं शराब बेचते हैं। मेरा इतना नाम था या मैंने इतनी पाकीज़ा जिंदगी गुजारी है कि मेरे बेटू ने मेरा नाम खराब कर दिया, तो ये सोच के उनके वालद साहब की डेथ होगी। और जो बाद में उनका तकरीबन करोड़ों का मसलन डेरा था, मालदारी थी, बैंसे ट्रैक्टर ये वो वगैरह वगैरह, लेकिन किसी तरह उन्होंने उनके साथ किसी बंदे ने फ्रॉड करके 1 करोड़ रुपए का एक भाई बार चढ़ा दिया, ट्रांसफर कर दिया कर, जिस तरह भी हुआ उस स्टोरी में नहीं जाऊंगा। फिर उन्होंने बारी बारी हर चीज बेचनी पड़ी उनको, तो अभी उनके पास 1-2 भैंस है लेकिन कोठी अभी भी मौजूद है। तो खुदा के लिए हराम कमाई मत करें, शराब या वो दूसरी चीजें जो हराम बेचते हैं, खुदा के लिए उनसे बचें, थोड़ी खा लें लेकिन हलाल की खाएं, अपनी औलाद को हलाल का रिजक खिलाएं ताकि आपके लिए यहाँ पर भी सुकून हो और आहरत भी आपकी समझे। तो मेहरबानी करें, ना खुद हराम खाएं, ना औलाद को खिलाएं, ना हराम कमाई से मकान या कोठी बनाएं। ये चंद दिन की जिंदगी है, बाद में हर चीज मिलिया भेंट हो जानी है, तो वहाँ काम वही आना है जो यहाँ पर अच्छा काम किया होगा। तो अल्लाह पाक मुझे और आप सबको हदायत दे, आमीन। ओनु कबरात ना आओ ओ कुट ना रोंदा ही बैठा दे परी कर ओ कहंदे तू ते पियू कोल बिछड़ाओ ते दूती कोल बिछड़ाओ ओने मारी कीती है सदियां ने। ये है जी वकार साहब का साहबजादा अरकम, मुझे बड़ा प्यारा लगता है लेकिन मेरे पास आता नहीं, मैं उठाता हूँ तो पता नहीं डर जाता है कि इतनी बड़ी बला ने उठा लिया चाचू के पास भाग जाता है बाबा के पास ना मेरे को अच्छा भूत लगा मैं आज की वीडियो जी यहाँ पर वाइंड अप, सारा दिन तकरीबन मैं घर से बाहर रहा हूँ, तो कल जाना जी बाबा मूंगफली को मिलने, कल इंशाल्लाह बाबा मूंगफली बताना नहीं है कहाँ पर है, ये ना हो लाइने लाग जाए वहां पर लोग उसके फैन है तो फिर मेरे लिए भी मसला बनेगा। टाइम ले लिया जी, अपॉइंटमेंट लेनी पड़ती है बाबा मूंगफली को मिलने, अपॉइंटमेंट सीता ऐसे नहीं हो सकता काम, देखो बेटी माशाल्लाह। तो इंशाल्लाह जिंदगी रही तो कल मिलती है, कल तक के लिए अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद।